क्या क्या दिक्कत है? खांसी बुखार कितने दिन से है? हाँ करवा, हाँ मुँह बंद की पकड़ी, बैठा तुम बैठ। दवाई ववाई चला? और दवाइयाँ तो खावे करके कल है वो सुई पर ले एगो की दो कल एक बार के दिन से बुखार है? सही सही बताइएगा। केरो से 3 दिन से है। बड़ी बुखार है, 3 दिन की। नाम क्या है? नाम बताइए। घर? कितना उम्र है? 20। विजय तो डेलोना लाओ इंजेक्शन भर के, 1 ml डेक्सोना में मिला देना। खांसो बड़ी मुंडी करके खांसो। जांच करवा दियो, कैसी दवाई सुई कर दियो। 3 दिन ले पर तो सुबह शाम सुई। सर्दी खांसी बुखार है 3 दिन से। कुछ ना वही टाइफाइड के लक्षण है। पहले सुइए दवाई 3 दिन लीजिए ना, अगर फिर आता है दोबारा तो जांच करवा दें, लगातार में सुइया पड़ जाएगा। ठीक है, घर पे सुई लग जाएगा, यहीं आके लगवाइएगा। वो दे देते ना भूसा। ठीक। खांसी हल्का होता है ज्यादा? सिरप दे दें? बोलिए दे दें। सिरप दे दो जल्दी से ठीक लेटिए, ऐसे लेटिए, पट्टे हो गए, लेट जाओ। 3 दिन लगातार लगवाना है, सुबह शाम इंजेक्शन। लेटो लेटो, पट्टे हो गए, लेट जाओ। रोटी खिलाइएगा, भात में। दारू नहीं पीता, नशा नहीं करता कुछ? पहले कर रही है ने अथिया बुखार वाला के ले त ना पिया। लाइए ये लीजिए। पहले तो पिए थे नहीं पहले दारू पीता था ना? नहीं तो दारू नहीं पीना, रोटी खाना। माथा में दर्द है, बदन हाथ में? ठीक, ये लीजिए, दवाई दे दीजिए 3 दिन का सुई। हो ही रहा, हो ही रहा। लो रगड़ो, रगड़ो ऊपर, रगड़ो। खिलाइए, खा के आया है? तो मैंने रोटी खाते खा गए खाया है ना कुछ? दुखने न लगा है।